दक्षिन को English में क्या कहते हैं या आज की वीडियो में सीख लेते हैं दक्षिन को English में South कहा जाता है S-O-U-T-H South जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मेरा घर दक्षिन में है तो आप कह सकते हैं My house is in the South My house is in the South या अगर आप ये कहना चाहें कि दक्षिन की ओर देखो तो आप कह सकते हैं look towards the south या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने दक्षिन में एक घर खरीदा तो आप कह सकते हैं he bought a house in the south अब आप ऐसी ही किसी भी word का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतुबकवास के सीधा उस word का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें झालतुबकवास